बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और वीडियो जो कि शीप फार्मिंग के हवाले से इस वक्त दुनिया में तो मैं नहीं कहूँगा होता होगा, मगर पाकिस्तान के अंदर शीप का जो गोश्त है ना बड़ा अच्छा और टेस्ट है। तो लोग जो है ना बड़ा मतलब कि मज़ा ले लेके खाते हैं। तो अभी आप कभी भी इस्लामाबाद का चक्कर लगाएं तो ये पिशावर मोड़ पे जाएं तो वहाँ पे दुम्बा कढ़ाई के नाम पे जो है ना बड़ा ज़बरदस्त, और ये शनिवारी के जो होटल जितने भी होते हैं वो सारा यही दुम्बे का गोश्त पकाते हैं। तो दुम्बे का गोश्त जो है ना बड़ा ज़बरदस्त होता है। अभी हमारे यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वो रुझान नहीं है। टूरिस्ट के अंदर है, गोश्त बहुत ज़्यादा चाहिए होता है। मार्केट में मैंने सर्च भी किया, बहुत सारे लोगों से मैंने पूछा भी, तो वो यही कहते हैं कि भाई हमें गोश्त लोकल मिलता नहीं है, तो फिर मजबूरन जो है ना हम उसको जो है ना नीचे से मंगवाते हैं, पंजाब से जो मंगवाते हैं। तो नीड है इस वक्त जो है ना गोश्त की, दुम्बे की गोश्त की बहुत ज़्यादा नीड है। और अभी अगर आप थोड़ा सा देखें कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हमारे यहाँ पे जो हमारी अपनी शीप्स है वो कोई अच्छी खासी शीप नहीं है। वो उसका ना वो कद बढ़ाते हैं, ना वो वज़न करते हैं, वो न जल्दी ग्रो करते हैं। तो हमारी जो शीप्स हैं वो थोड़ी सी अजीब किस्म की शीप्स हैं। तो शायद ये मौसम का असर है, या कोई हमारे पास कोई अच्छी नस्लें आई नहीं इस वजह से, या कोई जो भी मसाइल मसले हैं। तो अगर कुल मिला के ये कहा जाए कि हमारे पास अच्छी नस्लें मौजूद नहीं है। तो अभी अगर देखें तो एक्सेस कितना ज़बरदस्त है, आप लोग के पास हर किस्म का एक्सेस है। दुनिया के किसी कोने से भी आप जो है ना वो शीप्स मंगवा सकते हैं दुनिया भर के अंदर। हमारे जैसे जो इलाके हैं थोड़े ठंडे इलाके वो मौजूद है। और अफ़गानिस्तान की तरफ आप देखें तो ये पूरा जो समझे कि अफ़गानिस्तान जो है वो हमारा इलाका है, ताजिकिस्तान हमारा इलाका है, बिल्कुल सेम टू सेम इस तरह का इलाका है। तो आप ये सर्च फिर यूरोप की तरफ जो जितने भी इलाके हैं, मुल्क हैं, वो भी तकरीबन हमारे ये ठंडे टाइप के इलाके हैं। तो वहाँ की नस्लें जो है ना हम लोग यहाँ पे लेके आ सकते हैं। और मैंने वो चेक किया इंटरनेट के ऊपर कि ऐसे ऐसे नस्लें मौजूद हैं कि मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट यहाँ पे करता चलूँ कि हमारे यहाँ पे AKRSP जो काम करता है, तो उससे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि भाई AKRSP हमारे लिए एक ऐसा प्रोजेक्ट बनाए गिलगित बल्तिस्तान के अंदर नौजवानों के लिए, कि जहाँ पे शीप फार्मिंग की, अब शीप फार्मिंग के अंदर जब हम बात करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ ये लोकल शीप्स नहीं, जो पाकिस्तानी शीप्स भी इतनी कामयाब नहीं हो सकती हैं जो हमारी पंजाब या सिंध की जो शीप्स है वो हमारी यहाँ पे इतनी अच्छी खासी शीप्स जो है ना कामयाब नहीं हो सकती। और दूसरा हम खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की शीप्स की बात करें तो उन शीप्स के अंदर थोड़ा सा मसला ये आता है कि भाई उनकी जो चक्की है वो बहुत ज़्यादा बड़ी है, तो वो हमारे पहाड़ों के लिए फिजिबल नहीं है। तो हमने ऐसी शीप्स देखी हैं कि जिनके पास जो है ना दुम की शक्ल में होती हैं शीप, जिनकी दुम होती है लंबी छोटी मोटी, मगर उनके साइजेस बड़े ज़बरदस्त होते हैं। वो एक एक साल के अंदर जो है ना 1.5 मन तक जो है ना नर का वज़न करते हैं। तो वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो वो फिर वो इस तरह की भेड़ें जो है ना 2 से 3 मरतबा बच्चे भी देती हैं, और कमाल की बात यह है कि 1 से 2 बच्चे हमेशा देती हैं। तो उससे जो है ना फार्मर अगर इस तरह की नस्लें यहाँ पे पालना शुरू करता है, तो एक फार्मर साल के अंदर एक बेड से अगर 2 दफ़ा ब्रीड लेता है, चलो एक दफ़ा एक बच्चा, एक दफ़ा 2 बच्चे, 3 बच्चे भी उसको मिल जाते हैं साल के अंदर शीप के, तो वो अगर बेचने जाता है तो वो एक अच्छी खासी अमाउंट मिल सकती है। तो एक बेड से 3 बच्चे अगर मिलते हैं, तो अगर वो 20-20 हज़ार का भी बिकता है तो 60 हज़ार रुपये एक बेड देता है। तो फिर उसमें जो है ना वो इन्वेस्ट भी करेगा, वो फार्मर जो है ना वो चीज़ें इन्वेस्ट भी करेगा, और गिलगित बल्तिस्तान की हमारी जो अपनी ज़रूरियात है गोश्त की वो भी पूरी हो सकती है। और ऐसी भेड़ें हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ कि वो दूध तक भी देती हैं, ठीक ठाक दूध, यानी बच्चे को पिला के दूध भी देती हैं। तो भेड़ का दूध आपको पता है कि कितना मजबूत और कितना ताकतवर है। तो उस हवाले से भी जो है ना हमें दूध में भी फ़ायदा। अगर चलो हम दूध की हिसाब किताब में नहीं जाते हैं, सिर्फ अगर हम बच्चों की भी बात करते हैं, तो हमारा ये जो नस्लें होती है उनको आप पहाड़ों के अंदर, आपको पता है कि गिलगित बल्तिस्तान के हर प्रैक्टिस यही है कि भाईजान आप जो है ना किसी जगह पे मई के अंदर, किसी जगह के अंदर जून के अंदर जो है ना पहाड़ों में आप आज़ाद छोड़ देते हो भेड़ों को, बकरियों को, और फिर वो तकरीबन जो है ना आपका 5-6 महीना जो है ना वहाँ पे फ्री में जो है ना खाना पीना करके सही तगड़े होके आपके पास पहुँच जाते हैं। तो फिर ये जब ये नीचे गांव की तरफ जब सर्दियों में आते हैं तो आपके पास दिसंबर जनवरी फरवरी का जो होता है 3 महीने वो आपके पास रहती है। तो उस वक्त भी जो गांव के अंदर जो इलाके होते हैं, जो आपके प्राइवेट जंगल्स होते हैं, आप उनके अंदर उनको जो है ना फिराते टुराते हो, तो वहाँ से भी उनका खुराक पूरा होता है। तो कुल मिला के तकरीबन 70% मैं समझता हूँ कि खुराक हम इस तरह फ्री में कर सकते हैं। तो उसमें यह है कि
एक तो ये फ्री में खुराक भी मिल गया, दूसरी तरफ जो है ना वो 3-3 बच्चे भी मिल गए, वो हर बेड जो है ना कम से कम 60,000 रुपये आपको प्रॉफिट इनकम देता है। तो इस तरह हमारे नौजवान जो है ना इस फील्ड के अंदर आएंगे और बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाएंगे। तो इससे हमारे गिलगित बल्तिस्तान की जो एक माशरे के अंदर जो है ना वो जो नौकरियों के चक्कर में लोग घूम रहे फिर रहे, तो वो ख़त्म हो जाएगा और एक प्रोडक्शन शुरू हो जाएगी। जब वो इस तरह के काम हम करेंगे तो उसके अंदर हमारी कामयाबी है। गिलगित बल्तिस्तान के हर नौजवान को इस बारे में सोचना पड़ेगा, हर लीडर को इस बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि हम एक ज़र्री मुल्क हैं। तो जाहिर सी बात है ज़र्री मुल्क होने के लिए फिर हमें इस तरह के काम लाजमी करने पड़ेंगे जहाँ से हमें फ़ायदे पहुँचते हैं। और इस दुनिया भर के अंदर जो आपके बड़े तरक्की करने वाले जो मुल्क हैं उनके अंदर भी आप इन हवालों से जाके ज़रा सा सर्च करें, गूगल के ऊपर जाके सर्च करें, तो आपको अंदाज़ा होगा कि वो जो आपको दिखाया जा रहा है वो कोई और है। जो बैकग्राउंड के अंदर जो पोजीशन वो कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं, उसके ऊपर आप ज़रा सा जाकर रिसर्च करें तो आपको मालूम होगा कि दरअसल उनकी कमाई और दौलत बढ़ने का ज़रिया यही चीज़ें हैं, उनसे वो कमा रहे हैं। और फिर हमारे लोग जो है ना उनके शहरों में जाके रह रहे, तो उनके जो देहातों के अंदर जो इस तरह के काम हो रहे, वहाँ तक तो हमारी एक्सेस वहाँ पे होती नहीं है, काम धंधे से फारग नहीं होते हैं। तो इस वजह से वो चीज़ें नज़र नहीं आ रही होती है। हम समझ रहे हैं कि शायद कोई आसमानी उनको दौलत मिल रही है और वो बस जो है ना वो तरक्की कर चुके हैं और सब कुछ हो रहा है। तो असल में जो बैकग्राउंड के अंदर जो है ना बैकबोन जो हम कहेंगे ये चीज़ें हैं। अगर हम ये चीज़ें करने में कामयाब होते हैं तो इंशाल्लाह ताला हम भी गिलगित बल्तिस्तान को जो है ना पूरा ऊंचा मकाम दिला सकते हैं और रेवेन्यू बहुत ज़्यादा इकट्ठा हम कर सकते हैं। सोचना ज़रूर है।